हेलो मिस्टर पेपाराम, आप कहाँ हैं? आपका फ़ोन आया है। पेपाराम जी, किसी ने आपको बार बार फ़ोन कर रहा है जी। कोई तो है जो आपको बारे में कुछ बात करना चाह रहा है। प्लीज़ फ़ोन उठा के बात कर लीजिए ना। क्या पता कुछ ज़रूरी बात करनी हो आपसे। हेलो मिस्टर पेपाराम, आप कहाँ हैं? आपकी जान का फ़ोन आ रहा है जी। ये बार बार फ़ोन कर रही है, आप अगर फ़ोन नहीं उठा रहे हैं तो वो ये परेशान हो जा रही है। हेलो मिस्टर पेपाराम, आप कहाँ हैं? आपका फ़ोन अधिक समय से बज रहा है जी। प्लीज़ फ़ोन उठा